गाइस, क्या आप जानते हो कि गूगल मैप पर जो आवाज़ आती है वो किस महिला की है? अगर आप नहीं जानते हो तो मैं आपको बता दूं कि ये आवाज़ ऑस्ट्रेलिया की वॉइस आर्टिस्ट करेन जैकॉब्सन की है। यह वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें गाइस। और ऐसे ही और इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल फैक्ट्स के लिए आप मुझे जिस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख रहे हो फॉलो करना ना भूलें गाइस। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय गाइस।